मुझे राइट हैंड में, राइट शोल्डर में पेन है। नमनेस है, यस। टिंगलिंग, यस। रेडिएटिंग पेन। आपको कितना टाइम हो गया आपको? 4-5 मंथ्स। 4-5 मंथ्स। उससे पहले भी हुआ था बट वो नहीं, बंद हो गया था थोड़ा टाइम के लिए। ओके ओके। तो आपको अभी क्या एक्टिविटीज करने में पेन होता है? मेरे बेबी को लिफ्ट करने में, हाँ। और अगर मैं कुछ ज़्यादा रोटी बना दूँ या ऐसा कुछ एक्सर्शन का काम कर दूँ जिसपे ओके वेट आए हाथ पे। ओके। एंड रिपीटेटिव मूवमेंट से पेन होता है यस। आपको? एंड जब आप सो के उठते तब आपको पेन रहता नहीं, है? तब नहीं रहता है, अगर मैं कोई काम करूँ तब रहता है, वो ओके आज स्टार्ट हो जाता है। ओके ऑल राइट। अभी आपको यहाँ पे पेन है राइट? यहाँ नहीं, थोड़ा टूवर्ड्स राइट। ये साइड? हाँ, यहाँ से पूरा स्टार्ट हो गया, हाँ एग्जैक्टली वो पूरा है। क्यों सर्वाइकल की हम्म। वजह से यहाँ पे पेन रेडिएट हो रहा है। हम्म। यहाँ पे हाँ, नासिक यहाँ यहाँ। कंप्रेस हो रही है तो प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं है उस वजह से लाइक ये पॉइंट पे भी बहुत कभी कभार वो होता है। ये वाले क्वेश्चन है। राइट। ओके, ये आपको पेन नीचे का ही होता है? वो जो आपने वो दर्द दिखा था ना यहाँ उसकी, पे वैसा सी ऐसा। हाँ, उसके स्ट्रेट नीचे ऐसा हो। हाँ। ये वाला पार्ट ना? हाँ। ओके, और नीचे सेम सेम। ये वाला पार्ट। हाँ, ये यहाँ तक। ये मतलब पूरे ट्रेपेजियस में, ट्रेपेजियस का शेप यही होता है, यहाँ से लेके ऐसा शेप होता है। ये भी, हाँ ये पूरा। ट्रेपेजियस, ये आपका हाँ बस इसके रिब्स नीचे में नहीं होगी। है। ओके। नहीं, यहाँ नहीं है। नहीं पर नहीं, यहाँ पे ओके, यहाँ कुछ भी नहीं है। यहाँ पे नहीं है हमें लाइक बोन आपका फील कर पा रहा हूँ ना, थोड़ा थोड़ा आपका पॉप है। पेन होता है? नहीं। नहीं में नहीं। क्या बैंड होके देखिए, खाली नीचे बैंड होके देखिए, यहाँ पेन आता है कहीं पे, यहाँ पे नहीं। नहीं ना? नहीं। कि आप लेफ्ट में देखिए, सिर्फ गर्दन मूव करिए, यहाँ पेन आया? हम्म, राइट? यहाँ नेक यहाँ पे। पे आया स्ट्रेच? हम्म। नीचे देखिए, आया पेन? ये थोड़ा वही स्ट्रेच पार्ट। हो रहा है। ओके, और ऊपर? नहीं। नहीं, ठीक है, मैं आपका शुरू करेंगे। ओके, ओके। तो आप यहाँ पे उल्टा लेट जाइए। हमको बहुत डर लगा। ये साइड फेस करो। ये हाँ, यहाँ पे फेस, एक आराम तरफ से। फेस, आराम। आराम से, एकदम आराम से। यहाँ पे एक काम करिए, इस तरफ फेस, हाँ बस। दर्द तो, क्या? दर्द तो नहीं होएगा? नहीं दर्द नहीं होगा, दर्द दूर होगा, सिर्फ हल्का सा एक झटका लगेगा तो बहुत बेटर लगेगा। सांस अंदर लीजिए, आराम से, सांस छोड़िए, बस। सांस अंदर लीजिए, सांस छोड़िए, हाँ। पेन हो रहा है कुछ? नहीं ना? नहीं। ठीक है। डिप्स ले रहे हैं अभी। रिलैक्स। हल्का रखिए, बस। डरा रहे हो तुम बच्ची को। बच्ची, बच्ची की माँ, आराम से, बस। कुछ नहीं होगा, ये हाथ टाइट करिए। वीडियो देखे ना? नहीं। वीडियो देखे नहीं मेरे को इसलिए। आराम से, कोई नहीं। टाइट कर रही है बॉडी, बॉडी। हाथ, ये हाथ टाइट करो, बॉडी लूज करो। बॉडी लेके इस तरह। हाँ, अभी ये सेकंड साइड का लोअर बैक है आपका, बस। कैसा लग रहा है? पेन हो रहा है? नहीं। पैर स्ट्रेट करिए। अभी अपन आपके प्रॉब्लम एरिया में करेंगे काम, गर्दन में, बस सर्वाइकल। दर्द कम हो जाए। गर्दन तो, लाउड बोल सकते हो? मेरी गर्दन नहीं तोड़ना।
अच्छा था? हाँ। बात कर सकते हो आप बिंदास। उतना काट दूंगा जो मैं बेकार बोलोगे तो। एकदम लूज। ओ मम्मा। बहुत लाउड था ये। हाँ। हो आप लाइव हो। बहुत टाइम से यहाँ पे ब्लड जो थोड़ा बहुत स्लो जा रहा था ना, तो वो तेज़ी से जाता है। नाम क्या है आपकी बेबी का? अब्दुल आदि। अब्दुल हादी। एक है। हम्म, लाइन में आ गया तुम भी। नहीं। इसको इसको ये इसको बोल रहा हूँ बच्चा का। नहीं, बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है। वो तो है। ओए, ऐसे पीछे स्कूल में पकड़ा था काम किसी ने? नहीं। नहीं पकड़ा था? मम्मी ने? नहीं। आ, नहीं सही। थोड़ा पेन होगा। ये पेन कम हुआ है। कौन सा पेन कम हुआ? वो तो रिव्यू में आपको बोलना है अच्छे से मस्त। ओह मम्मी। बस ये देखिए। बहुत कुछ बाकी है। हाथ खुले। आई। खड़े हो जाइए। हमें ना हाथ यहाँ पे पीछे रखिए दोनों। मैं हाँ फिंगर लॉक करिए। तो डिस्टेंस नहीं है बस। ये थोड़ा खोलिए एल्बो। थोड़ा एल्बो क्लोज करिए। और आपको पीछे नहीं आना है, ओके? आई मीन पैर वहीं रखना है एकदम लूज। अभी कैसा लग रहा है आपको? रिलीफ लग रहा है। कितना रिलीफ लग रहा है? यहाँ पे पेन था वो काफ़ी हद तक कम हो गया। अच्छा पहले 10 में से कितना था? 10 में से 10 ही था। और अभी? अभी 4-5 हो गया। 4-5 हो गया। अच्छा लग रहा है? आई गॉट रिलीफ। मुझे बहुत ज़्यादा पेन था राइट हैंड में, बट लाइक बहुत हद तक कम हो गया। आई वुड रेकमेंड कि जिनको भी ये नर्व का प्रॉब्लम है, कंप्रेशन का प्रॉब्लम है, स्पैज़म का प्रॉब्लम है, वो आए और ट्रीट होए।